तो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज हम एक और नई वीडियो के साथ आए हैं आपके पास। तो एक वीडियो ये लेके आए हैं कि गाड़ी BS4 हो, 3 हो, 6 हो, कुछ भी हो, ठीक है, एवरीथिंग, स्प्लेंडर, हीरो की गाड़ी, डीलक्स हो, ठीक है, इनकेस इंजन वगैरह सब सेम है। तो हुआ क्या, कस्टमर बता रहा है कि हमने कुछ 15 दिन पहले इंजन का काम करवाया है, वो भी फुल हुआ है, ठीक है, और गाड़ी मात्र चल रही है कि 2 से 3 किलोमीटर तक की चली है, इससे ज़्यादा नहीं चली है गाड़ी, ठीक है। तो इसका अभी क्या हो गया, क्रैंक सीज हो गया। तो आपको दिखा दूँ, ये देखिए, ठीक है, इसको एकदम फ्री होना चाहिए। देखिए मैं हाथ से घुमा रहा हूँ, एकदम फ्री घूमना चाहिए। तो काफ़ी टाइट है अंदर, ठीक है, तो मेरा काफ़ी ज़ोर लग रहा है। तो ये देखिए, यहाँ से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जो बढ़िया होगा तो ऐसे कभी भी वो नहीं करेगा, ठीक है, क्रैंक। तो ये हुआ कैसे, देखिए, कस्टमर ने हमारे को बताया तो हम भी सुन के काफ़ी अजीब सा हमारे को लगा। तो देखिए, हमने इसमें नुक्स निकाला है। तो ये भाई ने इंजन का काम किया था, गैसकट सेट सब डाले हैं, देखो ये पूरा नया है, इधर वाला भी। तो ये गैसकट इसने पंप वाला वैसा ही लगा दिया, ठीक है। तो ये वाला नया वाला देखिए, तो कुछ इस तरह से होता है, पुराना वाला देखिए कुछ इस तरह से है, ठीक है। यहाँ से ये टूटा हुआ है, इस साइड से ये वाला जो सर्कल है, ठीक है भैया। अभी पंप क्या है, तो ये पंप लगा हुआ है, पंप यहाँ से तेल उठाता है फिल्टर करके। तो यहाँ से उठा के यहाँ से इसको ड्राइव मिलती है शाफ्ट से, जो उधर से आती है। तो यहाँ से तेल सीधा एक ऊपर को निकल जाता है अपने हेड की तरफ, एक यहाँ से घूम के इस जो बड़ा वाला ये होल है, यहाँ से आता है सीधा कैब में से होके क्रैंक के अंदर जाता है। तो क्रैंक के अंदर यहाँ से जाता है, देखिए यहाँ से गया, और ये सुराख देख पा रहे हो आप, ये सुराख, हाँ ये वाला सुराख। तो इसके अंदर एक सील लगी होती है, ठीक है। तो इसको चेक करने का तरीका, तो इसको इसके ऊपर बैठाइए, तो ये थोड़ा सा आपको दबा के, जहाँ थोड़ा सा महसूस होना चाहिए, उसके ऊपर टाइट है सील, ठीक है भैया। ये देखिए, ये सील वगैरह सब ठीक है, ओके, बंदे ने सही डाली है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे कमी कर गया बंदा। तो कस्टमर बता रहा था, उनका कोई चेला है मैकेनिक का, उसने ये इंजन बांध रहे थे, मैकेनिक नहीं था खुद वहाँ पे। तो भैया सबसे पहले ही बात, आप चेलों के ऊपर मत छोड़िए गाड़ी, कोई भी गाड़ी है, आपका नाम ख़राब होगा भैया, ठीक है। तो काम आप भी बढ़िया करते हो, गलत नहीं है। एक छोटी सी गलती देखिए, उसने, जो आपका चेला है, उसने ये गलती कर दिया। ये गैसकट देख पा रहे हो, ये देख पा रहे हो, तो इसमें देखिए कितना सा फ़र्क था। तो वो डाल देता तो आपकी ये वैल्यू और बढ़ जाती, और क्रैंक की समस्या नहीं आनी थी, और कस्टमर हमारे पास ना लेके आता गाड़ी, आपका भी काम चलता। हाँ ठीक है, मिलजुल के किया करो। तो एक छोटी सी गलती के कारण क्रैंक सीज हो गया है, ठीक है। आइंदा कभी हाफ इंजन भी करते हो तो पंप वगैरह खोल के गैसकट ये ज़रूर चेक कर लिया करो। हर बार पंप ख़राब नहीं होता है, पंप इसकी वजह से ख़राब होते हैं, ठीक है। जहाँ उसको कुछ मिले ना, सूखा चल गया, तो ये 2-3 कारण होते हैं। तो आप इससे बचिए। आप कभी भी इंजन का काम करवाते हो तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखा करो। वैसे तो 90% आपकी जो उधर वाली गरारी है वो घिस जाती है, जहाँ टूट जाती है, जब चैन आपकी ख़राब होती है, तब जाके तेल ऊपर नहीं जाता, क्रैंक में नहीं जाता, तब सीज होता है। अभी क्या था, सब कुछ बढ़िया था, तो एक छोटा सा कारण था, यहाँ से दोनों तेल आपस में नाच रहे थे, घूम रहे थे यहीं पर ऊपर आगे पीछे, जो जहाँ पे इसको सप्लाई करना चाहिए था वहाँ पे नहीं हो रहा था अच्छे से, फुल पावर में या सप्लाई में जितने प्रेशर में तेल जाना चाहिए उतने में नहीं गया, उसके कारण से ये क्रैंक सीज हो गई है। तो वीडियो अच्छा लगा, लाइक शेयर कर देना। आएगा आपके लिए ऐसी और इन्फॉर्मेशन, छोटी छोटी वीडियो लेके आते रहेंगे हम। किसी और गाड़ी में आप फंस गए हो किसी भी रिलेटेड, तो आप हमारे को कमेंट करिए, कोशिश करेंगे हम आपके लिए वो वीडियो बनाएं। वीडियो बनाने में थोड़ी देरी हो सकती है, क्योंकि काम भी करना है, और वीडियो आपके लिए ज़रूरी भी है, इन्फॉर्मेशन वाली। तो इस वीडियो में हमारा पंप वगैरह सब कुछ सही है, एक गैसकट के कारण हमारा गया है। अभी हम इसको खोलेंगे, खोल के इसकी क्रैंक रिपेयर दोबारा करेंगे, करके दोबारा फिट करेंगे। आप अच्छे मैकेनिक बनिए, ऐसी गलतियां चेले रख के ना करिए, सिखाइए, पास में बैठिए, छोटी छोटी बातें समझाइए उनको, तो बढ़िया रहेगा आपके लिए भी और हमारे लिए भी। और वीडियो लाने के लिए हमारे देखने के लिए चैनल में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी वीडियो को सेव कर लीजिए, कभी भी इंजन का काम करवाते तो ये छोटी छोटी बातें टिप्स के, ट्रिक्स के तौर पे आप सेव कर लीजिए। धन्यवाद।